हेलो गाइस, मैं आ गया नया वीडियो लेकर। जो मैं एक वीडियो बनाया था जो आगे से आवाज़ आ रही थी सस्पेंशन की, ये वाली। तो अभी क्या है गाइस कि अभी फिर से आवाज़ आने लगा था। एक बार फिर से जो है मैं गड्ढा कूदाया। तो अभी ये उस दिन जो शोरूम गया था तो इस दिन ये वाला बोल्ट लोग टाइट किया था। अभी फिर से आवाज़ आने लगा तो मैंने ये बोल्ट चेक किया। तो मेरे पास टूल्स है, मैं टूल्स रखा हूँ, तो मेरे पास हर तरह का सेट है। मैं अभी इसका इस्तेमाल करके अभी ये दो बोल्ट, सॉरी ये नहीं, ऊपर वाला दो बोल्ट ढीला था हल्का, तो इसको टाइट कर दिया हूँ। और जो है ढीला था, टाइट कर दिया हूँ। और मैं ये मशीन आप भी लेकर आ सकते हैं। जो तागा का दुकान होता है, कपड़े वगैरह मिलते हैं, वहाँ पे ये ऑयल आप ले लेना, मशीन में यूज़ करने वाली। ये इसमें मैंने एक होल कर दिया है और इसका कैप निकाल के मैं अभी आगे दिखाता हूँ। ये गाइस मशीन वाली ऑयल का ही इस्तेमाल करें, ठीक है, क्योंकि इसमें मोबिल वगैरह डालना सही नहीं होता। बस ये एक दो बूंद का काम है यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हो गया, उस तरफ का हो गया गाइस, इधर बाकी है तो मैं इधर डाल दिया ऑयल। अब देख सकते हैं ऑयलिंग हो गई है दोनों साइड, ठीक है। हम इसको टेस्ट करके बताएंगे। और ये गाइस जो है ऑयल जो है आपको मशीन की दुकान में 20 से 25 रुपए की आ जाती है। मुझे 20 रुपये में मिली, इसकी MRP 25 है, ठीक है। ये आप अपने से लेकर इसको अगर आप कोशिश करेंगे तो मैकेनिक के पास में एलेंकी होता है, मिल जाएगा। इसे टाइट कर लें और ये वाली ऑयल डालें। मोबिल का इस्तेमाल ना करें, कोई और ऑयल का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये हमारा सस्पेंशन ओला का है, तो आप समझ सकते हैं। और देखते हैं अभी राइड करके कि क्या इसका स्थिति है, ठीक है गाइस। मैं बताता हूँ, आगे अपडेट देता हूँ। थैंक यू गाइस।